Students, so we are once again here to repeat an activity. हमारी पिछली एक्टिविटी जो हमने की थी वो पूरी तरह से सड़ गई थी, आप सभी ने देखा। तो हम सभी एक बार दोबारा से इस एक्टिविटी को करने आए हैं। एक्टिविटी है कि when a metal reacts with an acid, a gas is liberated. एक गैस रिलीज होती है, उस गैस का क्या नाम होता है? हाइड्रोजन। और हाइड्रोजन का क्या टेस्ट होता है कि when a burning sphincter is taken to the mouth of test tube, the fire goes off with a pop sound. pop sound. तो चलो देखते हैं कि आज हम पॉप साउंड प्रोड्यूस कर पाते हैं या नहीं। अब की बार मैं एक्टिविटी को ढंग से करने वाला हूँ। इस एक्टिविटी को करने के लिए हमने कुछ एल्युमिनियम फॉइल की बॉल्स बनाई हुई हैं जो आप देख सकते हैं टेस्ट ट्यूब में, और एक एसिड लिया है, ये जनरली नॉर्मल एसिड है जो हमारे टॉयलेट वगैरह क्लीन करने के काम आता है। और इसको अब इसमें पोर करने वाले कर दें, कुछ होगा नहीं? होगा क्या? चलो लेट्स सी होता है कि नहीं होता है, और प्रोड्यूस होती है कि नहीं एक बार देखते हैं। और ये एसिड हमने पोर किया, रिएक्शन स्टार्ट हो चुकी है और फेल। यस, तो देखा यस, कुल मिला के एक्टिविटी हुई और हाइड्रोजन गैस हमने देखा किस तरीके से हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होती है और वो कैसे साउंड करती है, पॉप अप साउंड। बहुत छोटी सी कुछ इस तरीके से आवाज होती है और जो हमारी कैंडल है वो बुझ जाती है। ठीक है, आई होप दिस एक्टिविटी आपको समझ में आई होगी। एंड बाय दिस एक्टिविटी वी हैव लर्न सो मेनी क्वेश्चंस, क्योंकि हमारे एग्जाम में क्वेश्चन आता है व्हाट इज द टेस्ट ऑफ हाइड्रोजन। तो आप सीधा सीधा टेस्ट बोल सकते हैं कि व्हेन वी टेक अ बर्निंग स्फिंक्टर टू द माउथ ऑफ द टेस्ट ट्यूब द फायर गोज ऑफ विद द पॉप साउंड। इसके अलावा जब एक एसिड और एक मेटल आपस में रिएक्ट करते हैं तो कौन सी गैस प्रोड्यूस होती है? लेकिन ये एक्टिविटी अगर हम चाहें तो हम नाइट्रिक एसिड के साथ नहीं कर सकते, क्योंकि नाइट्रिक एसिड एक ऐसा एसिड होता है जो मेटल से रिएक्ट करके हाइड्रोजन गैस रिलीज नहीं करता। नॉर्मल मेटल्स लाइक एल्यूमिनियम, जिंक, कॉपर इनसे रिएक्ट नहीं करता। हाँ, मैग्नीज जैसी मेटल से हाई टेम्परेचर प्रेशर पे रिएक्ट करता है, हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है। आई होप आपको समझ में आया होगा। ऐसी और भी एक्टिविटीज के लिए बने रहिए कमल एकेडमिक कोच के साथ। थैंक यू सो मच।